अरे अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर ट्रक गाड़ी कहाँ जा रही है। चलो चलो हम इसको देखते हैं, ये कहाँ जा रही है। अरे ओहो, ये क्या बच्चों, यहाँ तो इतनी सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। ये किसकी गाड़ी है बच्चों। और ये तो देखो, एक के ऊपर एक खड़ी हुई है सारी गाड़ियाँ। ये देखो, इस ट्रैक्टर के ऊपर तो ये कार खड़ी हुई हैं दो दो। और ये देखो, ये कार के ऊपर तो हेलीकॉप्टर खड़ा हुआ है बच्चों। ये क्या हो रहा है यहाँ तो छोटी छोटी सी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। और ये देखो, इनका मालिक तो ये यहाँ आराम कर रहा है बच्चों। चलो चलो हम इस ट्रैक्टर में इन गाड़ियों को लोड करके लेके चलते हैं, फिर हम इनको बेचेंगे। हमारे पास तो फिर बहुत सारे पैसे आ जाएंगे बच्चों। चलो चलो हम इनको आराम से लेके चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये मिनी कार है, रेसिंग कार है। और ये देखो बच्चों, ये येलो रेसिंग कार है। और ये तो मॉन्स्टर कार है बच्चों। चलो चलो हम आराम से लेके चलते हैं, कहीं ये उठ ना जाए। अभी तो ये आराम कर रहा है बच्चों, ये तो अभी सो रहा है। चलो चलो हम इनकी गाड़ियों को चुरा के ले जाते हैं, फिर हम इनको और ज़्यादा दाम में बेचेंगे बच्चों। हमारे पास तो फिर बहुत सारे पैसे आ जाएंगे। चलो चलो हम इनको लेके चलते हैं। ये देखो, ये वो तो गया ट्रक। चलो अब हम इनको कैसे ले जाएंगे बच्चों। चलो चलो हम इसको ट्रैक्टर में लोड करके लेके चलते हैं। चल चल मेरी गाड़ी। ये देखो बच्चों, अरे ये उठ नहीं जाना तुम, अभी आराम करो। ये देखो बच्चों, हमने इस गाड़ी में इसमें दो कार लोड कर ली है बच्चों। चलो चलो हम इसको लेके चलते हैं, आराम से लेके चलेंगे, उठ ना जाए वो कहीं। चलो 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 चलो। ये देखो बच्चों, और ये देखो, अभी तो हेलीकॉप्टर भी है और कार भी है बच्चों अभी तो। लेकिन ये क्या बच्चों, अभी तो ये उठ गया है। इसको किसने उठा दिया है बच्चों। ये देखो, ये तो जाग गया है, अब ये उठेगा, अब ये गुस्सा हो जाएगा बच्चों। इसकी गाड़ियाँ तो गुम गई हैं सारी, देखते हैं ये क्या बोलता है। अरे अरे अरे, मेरी गाड़ी कौन चुरा के ले गया है, मैं छोड़ूंगा नहीं उनको। कौन चुरा के लेके गया है मेरी गाड़ियों को, मैं छोड़ूंगा नहीं उसको। पता नहीं कौन लेके गया है। चलो चलो मैं जाता हूँ ढूंढने उनको। अरे अरे भाई, क्या हुआ, आपको इतना परेशान क्यों हो रहे हो। अरे मेरी गाड़ी चुरा के ले गया है कोई, मेरे को तो पता ही नहीं, समझ में नहीं आ रहा है। मैं तो आराम कर रहा था और मेरी गाड़ियों को कोई चुरा कर ले गया है। ठीक है भाई, जाओ आप अपनी गाड़ियों को ढूंढ लो, कोई बात नहीं, जाओ आप अभी आराम से जाना। हाँ ठीक है, मैं जाता हूँ, जो भी मेरी गाड़ियों को लेके गया होगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं उसको। हाँ भाई ठीक है, जाओ आप अपनी गाड़ियों को ढूंढ लो। ये देखो बच्चों, ये तो बहुत खतरनाक है, ये जा रहा है अपनी गाड़ियों को ढूंढने को। अब ये देखो, अरे ये तो गिर गया। अरे नींद में हो क्या आप, आराम से जाओ, गिर क्यों रहे हो। ये देखो बच्चों, ये तो जा रहा है। और ये क्या, यहाँ क्या हो रहा है बच्चे। ये देखो, ये क्या ले जा रहा है चोरी करके। ये तो कैप्टन अमेरिका है बच्चों। ये देखो, ये इस पिंजरे में तो शेर है, इस गाड़ी में, ये क्यों चुरा के ले जा रहा है इसको। ये देखो बच्चों, ये तो खींच रहा है इस डोरी को, इसमें इसने एक डोरी बांध के रखा है, ये तो इसमें इसको खींच के ले जा रहा है बच्चों। ये देखो, ये तो जा रहा है। ये ओहो, ये क्या, ये तो खरगोश का एक्सीडेंट कर देगा क्या बच्चों। आराम से जाओ, उसको एक्सीडेंट नहीं करना। ये देखो बच्चों, ये जा रही है ये गाड़ी। ओहो, अभी तो ये गाड़ियाँ भी खड़ी हुई हैं बच्चों। चलो चलो हम इनको भी लेके चलते हैं। चलो चलो बच्चों, अभी वो गाड़ी को ढूंढ के आ जाएगा, हम इन गाड़ियों को भी लेके चलते हैं आराम से। ओ ये क्या, ये तो गिर गया, कोई बात नहीं, हम एक एक से लेके चलेंगे, इनको आराम से लेके चलेंगे बच्चों। अभी वो जल्दी से आ जाएगा, फिर से गुस्सा हो जाएगा हमारे ऊपर। चलो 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 चलो। ये देखो बच्चों, ये तो कार। चलो चलो हम इस कार को भी लेके चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये गई वो कार तो। और ये क्या बच्चों, अभी तो हमारे पास जैसी मशीन है। चलो चलो हम इसको भी लेके चलते हैं, ये तो बहुत अच्छी चलती है बच्चों, हम इसको भी बेचेंगे बच्चों। चलो चलो इसको भी हम ले चलते हैं। चलो चलो।
देखो बच्चों, हमने तो इतनी सारी गाड़ियों को ले आया है। इनको तो हम बहुत सारे दामों में बेचेंगे बच्चों। हमने तो ये चोरी करके लाई है, किसी से बताना नहीं आप बच्चों। लेकिन आप लोग नहीं करना बच्चों चोरी। चलो बच्चों, अब हम इनको एक साथ लाइन से खड़ा कर देते हैं। चलो चलो, उससे छुपा के खड़ा करना पड़ेगा ना हमको। ये देखो बच्चों, हमने तो इतनी सारी गाड़ियाँ लेके आई है। ये देखो, हमने इनको तो लाइन से खड़ा कर दिया है बच्चों। ये देखो, ये कितनी सुंदर लग रही हैं हमारी सारी गाड़ियाँ। वाह, बहुत ही प्यारी हैं। ये तो देखो, न्यू न्यू गाड़ियाँ हैं हमारे पास। इनके साथ अब हम खेलेंगे और इनको बेचेंगे तो हमारे पास तो बहुत सारा पैसा आ जाएगा बच्चों। ये देखो, ये तो हेलीकॉप्टर है, इसका पंख नहीं है। कोई बात नहीं, हम इसके पंख को लगा लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो लगा लिया है। अब हम इनको बेचने को ले जाएंगे, दूर दूर शहर में ले जाएंगे बच्चों। इनको बेचेंगे हम। चलो चलो बच्चों, अभी तो हम चलते हैं।